भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने किसानों से दगा किया। कभी कहते थे एमएसपी का कानून बनाएंगे, कभी कहते थे आमदनी दुगनी कर देंगे, स्वामीनाथन योग की रिपोर्ट लागू कर देंगे। ये झूठे हैं, एक भी काम नहीं किया। किसानों को बहकाया गया कि किसानों चिंता ना करो, तुम्हें किसान सम्मान निधि देंगे। जब पहली किस्त दी गई थी तो 18 करोड़ किसानों को दी गई और 22वीं किस्त अब आई है, केवल 9 करोड़ किसानों को दी गई। तरह तरह की शर्तें लगाई गई।